हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक पॉकेट। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि ये कई लोगों का काम आ जाएगी। क्योंकि आजकल इंडिया में बहुत लोग जियो चला रहे हैं। आज का मेरा इसका टॉपिक है कि जियो की रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। आप लोग को कई ये मेथड पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता है, बहुत ईजी वे है, बहुत ईजी वे। ठीक है ना भाई। फिर मैं आपको बताऊँगा कि कैसे करना है इसका रिंगटोन। सबसे पहले म्यूज़िक पे चले जाना भाई, अगर जिसको चेंज करना है तो। अब जिसको वही बोरिंग वाली रिंगटोन पसंद है वो कुछ भी कर सकता है उसके साथ। मैं सेट कर दिया डेस्पासितो, ठीक है ना। डेस्पासितो कहाँ गया, वही डेस्पासितो। अरे फिर भाई ये हो क्या रहा है। यूज एज स्लॉट 1 रिंगटोन, ठीक है ना। अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ कॉल करके। और प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना। थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही।